We do apologize for the inconvenience for starting a little later than we should have, but again, we run on JC standard time, so it's all good. But with that being said, inshallah, we will start with some recitation from the Quran. So if I could please ask everyone to settle down, inshallah, we'll start with the recitation of the Quran. And for that, I would request Brother Ibaz to please recite a few verses. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون صدق الله العظيم. السلام عليكم. JazakAllah khair for that recitation. Inshallah, we will move forward. So before we do, I just wanted to say thank you to everyone to come out today and support this event. As you know, Helping Hands does a lot of events. They do a lot of relief work in numerous countries around the world. And they have so many different programs that I'm not educated enough to talk about. So for that, I would request Brother Humayun to come and introduce Helping Hands to those of us that might not be familiar with it and talk a little bit about the different programs and the countries that they help throughout the world. Assalamu alaikum once again and JazakAllah khair for coming. On behalf of Helping Hands for Relief and Development, I welcome you and thank you to take out time from your busy schedule and come to this event. And I'm a firm believer of these events are invited events only. And Allah subhanahu wa ta'ala invited you all to come to this event to help His Ummah who's waiting for our help. Before I start, I'll just quote, we had a Friday
khutbah at Berlin Islamic Center this past Friday, we had asked, they had asked Helping Hands to provide a khatib, so we had Imam Sharif Shabakar go there and give a khutbah on charity. A few words he said which are stuck in my mind, and it's very true. What he said is to the community there that the orphans, kids, adults, sisters and brothers who are less fortunate, they do not need our help. They do not need our help because Allah subhanahu wa ta'ala brought them in this world. Allah subhanahu wa ta'ala will take care of them. We need those people to help us to get to that point where we are all waiting and hoping that we'll end up in Jannah. So just keep that in mind when we are presenting, when we talk about it, what we do, what Aligarh Bachcha Ka Ghar does, and then we'll have a couple of our last minute damage control brothers and sister come up on the stage and help you to do the fundraising, because that's what we are all here for. The poetry is definitely an entertaining. We are honored to have some esteemed poet from all the way from India visit us this time around. So, by raise of hands, can anybody tell up how many of you know about Helping Hand for Relief and Development? Have you heard of this organization before? What we do, what not? It's good, most of you do. I was hoping everybody else raises their hand so I can get off the stage and we'll be done. But I'll be very brief. Helping Hand for Relief and Development is an organization which is helping the less fortunate for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala for a very long time. Officially 2010, Helping Hand for Relief and Development was registered as an NGO with the US government. Before that, this work continued by ICNA Relief, which is a local NGO these days. Both these organizations were established by Islamic Circle of North America to do the work for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, on your behalf, to go into the field and help the people who are not privileged enough to have an event like this, where we sit down and have a good dinner, listen to good poetry, underneath a good roof with AC blowing and all that stuff. A lot of the sufferings are living in tents all over the world. So anyway, in 2010, Helping Hand was formed. We started working from Pakistan. That was the biggest flood in Pakistan's history. We had a lot of force in there. We started that with our orphan support program and others program. Whenever we go in a country to help, we just do basically two things. We do the relief work first, and then we move into the development work. So wherever we have established our office in 9 different countries, we have gone in those countries as a relief organization. We established our footings, and then we start the development work. So just like our names, that's what we do. Helping Hand for Relief and Development is one of the organization to be on the ground wherever there is a man-made or a natural disaster. Within 24 hours, our team is on the ground. Within 48 hours, our containers with relief supplies are on the ground to start the work. We hit the ground running, we work for 90 days for relief, and from 90 days we moved into developmental stage. In developmental stage, we have about 19 different projects which we initiate. Some of the banners are around the hall. We have flyers out on the table, so before you go, grab a flyer on there. I'm not going to touch every program. A couple of important ones are orphan support, children with disability, water for life, and education. And orphan support is $1 a day. We take care of a child for their education, for their living, for their food, and for the book supplies. Children with disability, $2 a day. We add the medical, full medical disability provisions to them, where we provide them with limbs if needed, we provide them with therapy, and we make their life theirs. Water for life, the wells can be anywhere from a couple of $100 to a couple of $1,000. We do it in Pakistan, Afghanistan, and Africa. Education is another program where we are here today for.
We do not have our own education program because there's a lot of good organizations who are already doing that work for us. So what we have done is we have partnered with those organizations, Azadi Education Trust, Reed Foundation, and Aligarh Bachchon Ka Ghar. I'm forgetting the name of the institute which Maulana Yusuf Islahi runs. These are the four big organizations we help, we support with them. We raise the funds on their behalf and send them the funds to do the project and help them continue the projects. So these are our few projects in there. Locally, we have our office in Westboro, Massachusetts, if most of you are familiar with it, I believe. Anytime you want to visit, you are more than welcome to visit what we do in the office. It's an in-kind center, what we call it, where we collect donations from the community and send it to various refugee camps or various countries to help the people get a little bit better. We request the communities to give us slightly used clothes, winter goods, and things like that, and we do it. We have started doing food packages. We are sending it. We have sent two containers of food packages to Syria and Lebanon. We are working on the third one. In early May, we are going to send a container, which we are calling a gift, Eid gift for Ramadan, where we are asking communities to give us new toys, new sleeping bags, new backpacks, or new clothes. They will reach in Ramadan, and at the Eid time, they will be distributed to new items. So make them feel a little bit better because they are living in tents and in very inferior quality life, so that will help. So that's one thing we do at the local office. You guys are more than welcome to visit, grab my cards on there. It's our address is 80 Turnpike Road. Visit us anytime. I'm not there all the time at the office. Usually it's by appointment because I'm traveling and visiting communities and organizing fundraisers to do it. Before I end, I just say, a lot of people come and ask me, Umayma, you're doing a good work. I'm not, I'm just kind of helping you to do a good job. That's all it is. I'm in between you and the needy people. I just do the easy part where I talk to you all, organize these events, you come and give the money. And the work is being done by our field staff. We have about 400 field staff in various countries. They do the work. How I do this is, there's a lot of competition. We have a lot of good organizations raising funds. I just visit you all. I'm a regular visitor on every 80% of the masajid in New England. There are about, I have visited about 128 masajid in 5 years. And not one time, a couple of times. So this is how I do my work, by going to masajid, doing communities. Anybody wants to reach out to me, we can have small events, we can have house parties, we can have anything and everything. We can talk about it to spread this word. So Jazakallah khair for once again coming. Inshallah, and I apologize for the delay. Inshallah, we'll wrap it up quick and we'll get to the mashayikh pretty quick. Thank you for that brief introduction. As you said, usually Helping Hand partners with different programs or different partners. Today's partner is Aligarh Bachchon Ka Ghar. So to introduce the speaker, Brother Muzaffar Ali, he's currently a retired teacher, but he is part of the board and a trustee of Aligarh Bachchon Ka Ghar. So please, if he can come up and introduce the program. Assalamu alaikum. Moses Khatib Hazrat, mere liye badi khushi ka mauka hai ki main aapke samne Aligarh Bachchon Ka Ghar ke bare mein kuch bayan karu. Aam taur se jab hum log kisi yatim khane ka zikr sunte hain to hamare समझ में ये बात आती है कि एक बहुत ही शैबी मामूली सब स्टैंडर्ड किसी इदारे में बच्चों की किसी तरह की रखने सकने की देखने वाले की बोलने पासने की इनकी कोई तंजीम होती है. और होता क्या है कि मुल्क में तो सैकड़ों हजारों बल्कि इससे बड़ी तादाद में जितने खाने मौजूद हैं जहाँ पर उनकी देखभाल की जाती है. लेकिन हमने ये कोशिश की और इस बात का तय किया और ये फैसला किया
एक नमूने का यतीम बच्चों का एक घर बनाए जो यतीमखाना ना हो बल्कि उनका अपना घर हो, और जहां वो यतीम बच्चों की तरह से नहीं हमारे बच्चों की तरह से पले, उनकी देखभाल हो, उनकी तालीम का इंतजाम हो। चुनांचे हमने पिछले 16 सालों में 2001 में हमने शुरू किया था, हमने मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से बच्चों को जमा किया, उनकी उम्र के मुताबिक उनको अलीगढ़ के अच्छे प्राइवेट स्कूल्स में और AMU के स्कूल्स में जहाँ जो दाखिल हो सका उसमें उनको दाखिल किया, उसकी पढ़ाई लिखाई का इंतजाम किया। जब वो आए तो उनको एक रिमेडियल टीचिंग प्रोग्राम से गुजारा और फिर उनको एडमिट करने के बाद उनकी देखभाल की, उनके लिए सुपरवाइज स्टडी, उनके लिए तरबियत का इंतज़ाम, उनके लिए को करिकुलर एक्टिविटीज़ का इंतज़ाम ये किया हमने, उनके लिए रहने सहने का जो इंतज़ाम किया वो उसी तरह का था जैसे जो हमारे बच्चे इस तरह रहते हैं, एक अच्छा क्वालिटी वाला हॉस्टल, उनको स्कूल ले जाने लाने के लिए गाड़ियाँ, उनके देखभाल के लिए अच्छा ट्रेंड स्टाफ, खुद खेलकूद के लिए भी हमने ट्रेंड कोच रखे और उनकी दीनी अखलाकी तरबियत के लिए उलमा इकराम को रखा, और उनको इस बात की पूरी सहूलत दी कि वो ठीक से खुलकर अपना पूरा पोटेंशियल हासिल कर सके। उस कैंपस की तामीर में हमको बहुत अरसा लग गया, क्योंकि ये जो आप जरा वो तस्वीर उसकी एक पावर पॉइंट है जिसमें कुछ स्लाइड्स से आप देख सकते हैं। इससे पहले जो पीछे और पीछे पीछे बैक और ये जो बिल्डिंग है ये बिल्कुल एक्चुअल बिल्डिंग है। इसमें हमने एक बहुत ही यू शेप्ड बड़ी बिल्डिंग बनाई है जिसमें 600 स्क्वायर फीट के 9 हॉल दोनों एक एक फ्लोर में हैं। उसमें एक में हम 6 बच्चों को रखते हैं, उनके लिए उनका बेड है और आपके बेड भी दिखा दें, और उसके साथ में हर बेड के साथ एक टेबल एक चेयर है, एक कबर्ड है जिसमें अपने सामान रखते हैं, पढ़ने के लिए बैठते हैं, और फिर एक हॉल बनाया है जिसमें उनकी स्टडी सुपरवाइज स्टडी होती है, जिसमें उनको होमवर्क कराया जाता है, जिसमें उनको एक्स्ट्रा कोचिंग कराई जाती है, और फिर इसके बाद उसी कैंपस में इसके बिल्कुल सामने एक फुटबॉल का मैदान बना है। ये जो लॉन देख रहे हैं ये लॉन अलग है, इसके सामने एक पूरा स्टैंडर्ड फुटबॉल प्लेग्राउंड बनाया है और उसके बाद एक मस्जिद बनाई है। इस तरह एक कैंपस ऐसा तैयार हो गया है कि इसमें उनकी तकरीबन पूरी तैयारी हो जाती है, और जो मस्जिद के सामने की जो जगह रखी है उसको हमने इस बात के लिए रखा है कि वहाँ पर एक वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर बनाएंगे। वो इस तरह होता है कि जब ये बच्चे हमारे पास आते हैं तो कभी कभी बड़ी उम्र में आते हैं, हम इनको जब लेते हैं तो 6 साल से 10 साल की उम्र के अंदर लेते हैं, तो 6 साल के अंदर आ जाते हैं तो पूरी सिस्टम में फिट हो जाते हैं, लेकिन 8 साल 9 साल 10 साल की उम्र में जब आते हैं तो उनको काफ़ी तैयारी करानी पड़ती है, वो जल्दी फिट नहीं होते हैं एकेडमिक सिस्टम के अंदर, और इसका रिजल्ट ये होता है कि वो क्लास 10 जब पास करते हैं तो उनमें से बहुत से बच्चे बहुत अच्छा नहीं कर पाते हैं, तो उनके लिए उनको खामखा हायर एजुकेशन की तरफ ले जाना के बजाय उनको हम लोगों ने ये प्लान किया है कि कम्युनिटी कॉलेज का जो कॉन्सेप्ट यहाँ पर है वो वहाँ इंट्रोड्यूस किया जाए, और उनको 2 साल या 3 साल के सर्टिफिकेट्स डिप्लोमा इंजीनियरिंग नॉन इंजीनियरिंग ट्रेड्स के जरिए से उनको एक ऐसी स्किल दे दी जाए कि जो आसानी के साथ एम्प्लॉयमेंट हासिल कर सकें और फिर अपने पैर पर खड़े हो जाएँ और फिर अपने माशरे में एक अच्छा रोल अदा कर सकें, और फिर इस बात की उम्मीद की जाए उनसे कि उनकी अगली जनरेशन आला तालीम याफ्ता होगी और बहुत अच्छी होगी और अपने समाज को भी संभालेगी। ये जो हमने इंतजाम किया है इनका एक पूरे सिस्टम के तहत है कि जिसमें उनकी असली तालीम यानी जनरल एजुकेशन है वो, उनकी इस्लामी तालीम यानी उनकी जो रिलीजियस एजुकेशन है वो, उनकी जो तरबियत है ट्रेनिंग है वो, और साथ में उनकी हेल्थ और उनकी जो फिजिकल डेवलपमेंट है उसके लिए भी सारा इंतजाम उसमें किया गया। इसमें इसके साथ हमने ये भी किया है, इस वक्त हमारे पास 100 बच्चे, 100 से कभी कभी 10 कभी 15 कभी 95 होते हैं, और इनका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो हमारे पास इतना है कि हम इसे 110-115 से ज़्यादा नहीं बढ़ा सकते हैं, तो हम कोशिश करते हैं जो ऊपर के एक स्टोरी और बन जाए
ताकि हम इसको आहिस्ता आहिस्ता 100 से लेकर के एक नेक्स्ट 10-15 साल के अंदर हम लोग अपनी जिंदगी में जहाँ कर सके जितना कर सकें 500 बच्चों तक ले जाए। और फिर उनका अपना एक स्कूल हो जो जनरल स्कूल हो, अपना उनका एक वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर हो जहाँ वो स्किल ट्रेनिंग उनकी हो, और फिर सारे इंतजाम जो उसके लिए और कुछ होते हैं लॉजिस्टिकल सपोर्ट वो सब वहाँ पर हो जाए। तो इसमें इन बच्चों के अलावा भी हमारे पास जो बच्चे आते हैं बहुत से ऐसे कि जिनको पढ़ने लिखने में सपोर्ट की जरूरत होती है, और उनमें से बहुत से ऑर्फन भी होते हैं, बहुत से नहीं भी ऑर्फन होते हैं लेकिन बहुत ही गरीब होते हैं, और बहुत से ऐसे बच्चे होते हैं कि जिनके बाप मौजूद तो है लेकिन छोड़ के भाग गए हैं चले गए, और या कोई काम नहीं करते हैं, या कोई ऐसी बुरी आदत में लगे हुए हैं किसी शराब की आदत में ड्रग में कि वो बिल्कुल अपने फैमिली के लिए किसी तरह का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं कर पाते हैं। तो ऐसे बच्चों को हम ऑफ कैंपस सपोर्ट करते हैं, हम उनके पढ़ाई लिखाई के लिए, उनकी फीस के लिए, उनकी यूनिफॉर्म के लिए, उनकी किताबों के लिए अभी हम एक ग्रांट उनको देते हैं, और सब्जेक्ट टू देयर प्रोग्रेस उसको हम क्लास 12 तक जारी रखते हैं। तो इस तरह के हमारे पास 400 बच्चे हैं जिन बच्चों पर हम इस वक्त तकरीबन $20 महीना यानी $240 पर ईयर खर्च करते हैं, और जो बच्चे हमारे पास रहते हैं उन पर हम $900 साल में $75 पर मंथ खर्च करते हैं। इसके अलावा जो वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर का जो प्रोग्राम है वो, स्कूल बनाने का प्रोग्राम है वो, कुछ और जमीन खरीद करके इसको इस कैंपस को और थोड़ा अच्छा वसी करना है, ये सारे हमारे सारे प्रोग्राम है। और होना क्या है कि ये एक मॉडल हो, एक ऐसा नमूने का अदारा हो जिसको दूसरे लोग रेप्लीकेट करें, और वो मदरसे का जो तस्वूर है, वो यतीम खाने का जो तस्वूर है उसको थोड़ा इम्प्रूव किया जाए, जिसमें बच्चों की तालीम बहुत मामूली होती है, बहुत सब स्टैंडर्ड होती है, जिनकी उनकी देखभाल बहुत ही अनडिग्निफाइड तरीके से होती है, जहाँ अक्सर उनके जिम्मे अपना खाना हासिल करने, अपने लिए चंदा करने की भी उनको जरूरत पेश आती है, उनको भेजा जाता है, और वो फिर आगे चल के अपनी उस मामूली तालीम की वजह से समाज में कोई बहुत अच्छा रोल प्ले नहीं कर पाते हैं। तो इस बात की कोशिश हम कर रहे हैं कि एक मेयारी अच्छा काबिल तकलीफ इदारा यतीम बच्चों के लिए बन जाए। इसी में आपके काबू के लिए हम कई सालों से आते रहे हैं, और बहुत से लोगों से इस सिलसिले में बातचीत होती रही है, आपने से कई हजरात वहाँ जा चुके हैं, अपनी आंखों से भी देख चुके हैं नज़ारे को, हमारे प्रशासन साहब भी कई बार विजिट कर चुके हैं, और इनके मशवरों से और भी दो लोग जो लोग दूसरे मुल्कों में इनके मशवरों से हम उसको इम्प्रूव करने की कोशिश करते रहते हैं। हम चाहते हैं कि जब ये लोग आए तो हमारे बच्चों से बातचीत करें, उनके उनको इंस्पायर करें कि बच्चे कभी कभी ऐसा होता है कि बहुत डिमोरलाइज होते हैं, तो जब ये लोग बात करते हैं उनसे और उनमें से बहुत से भूल हो गए जिन्होंने वाकई स्ट्रगल करके मेहनत करके बहुत मामूली बैकग्राउंड से तरक्की की है, इस तरह की जब मिसालें उनके सामने आती हैं तो उनका जो लेवल होता है, मोटिवेशन लेवल होता है, वो थोड़ा हाई हो जाता है। हम चाहते हैं आप लोग भी जब अलीगढ़ विजिट करें कभी तो हमारे इस घर में भी तशरीफ लाएँ और इसको देखें और इसमें ताउन भी करें, मशवरा भी दें, और इसको कैसे आगे बढ़ा सकते हैं। इसीलिए आज हम लोग इसलिए हाजिर हुए हैं, और अपने साथ हम हिंदुस्तान से बहुत मायनाज शोरा को लेकर आए हैं, जनाब वसीम बरेली साहब और तारिफ फराज साहब हैं, और फिर यहाँ लोकल जो शोरा हैं इनसे भी हमको बड़ा ताउन मिला है, ख़ासतौर से फंक्शन सरा साहब से। तो मैं आप सब हजरात का और इन शोरा हजरात का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज इस इदारे की मदद के लिए, इस किताबों के लिए आप हजरात ने इस तकरीब को मुनाकद किया है। तो अल्लाह ताला आप सबको कामयाबी दे और आपके इस ताउन को कबूल फरमाए। तो इस इन शब्दों के साथ शुक्रिया के साथ आपके सामने you made an impression on me, that's why I think सबसे पहले मैं तारीफ उसकी करूँगा जो तारीफ के काबिल है। तेरी तारीफ से हासिल ज़बान है, तेरी तारीफ से कासिर ज़बां है, कि तेरा जिक्र
माफ़ोके बयान है तेरी तारीफ से हासिल ज़बान है तू खुर्शीद में नन्हा सज़र्रा है तू खुर्शीद में नन्हा सज़र्रा न कतरा गहरे बेकरार है मैं कतरा तू गहरे बेकरार है तेरी तारीफ से कासिर ज़बान है मशीयत का तेरी जलवा है हर सू हकीकत ज़र्रे ज़र्रे से तेरी तारीफ लगे जहाँ से भी वो नजदीक तर है लगे जहाँ से भी वो नजदीक तर है खुदा को ढूंढता किता लगे जहाँ से भी वो नजदीक तर है खुदा को ढूंढता किरता कहाँ है तेरी तारीफ से कासिर ज़बान है कि तेरा ज़िक्र माफ़ोके बयान है तेरी तारीफ से सबसे पहले आहारिया ने बोस्टन और न्यू इंग्लैंड एरिया के तमाम सुखन परवर सामीन को बहुत बहुत मुबारक कि आपने ऐसा महफिल का एहतमाम किया उसमें हमारे इंडिया से और मकामी हिंदुस्तान से तशरीफ लाए हुए नामवर शुरा तशरीफ रखते हैं और आप उनसे ज़्यादा से ज़्यादा मैं कोशिश करूँगा कि उनके कलाम से महजूज हूँ। इस प्रोग्राम की तफसील ये है कि आज मकामी शायर में सिर्फ एक किरणनाथ साहब हैं हमारी महबूब शख्सियत है महफिल की और उसके बाद मैं थोड़ा सा आपकी समखराशी करूँगा उसके बाद हम इंशाल्लाह मेहमान शुरा से ज़्यादा कलाम सुनने की ख्वाहिश रखते हैं। तो मैं दावत देता हूँ स्टेज पर किरणनाथ साहब को तशरीफ लाएँ। उसके बाद ह्यूस्टन से आए तशरीफ लाए हुए एक बहुत अच्छी शख्सियत हमारी जनाब नौशे असरार साहब अभी नौशे असरार साहब का मैं तारुफ कराऊंगा सबका तारुफ मेरे पास मौजूद है। मैं चाहता हूँ कि तमाम शोरा स्टेज पर तशरीफ लाएँ लेकिन मुझे ताहिर फराज साहब नज़र नहीं आ रहे हैं वो जिस रूम में भी हैं 628 में तशरीफ है और सबसे बाद में नहायत इज्जत और एहतराम के साथ
दस बस्ता दरख्वास्त करूँगा जनाब प्रोफेसर वसीम बरेलवी साहब से तशरीफ लाएं। आज की इस छोटी सी बल की जो भी हमने मुनाकिद यहाँ की है, लेकिन उसकी अहमियत का अंदाज़ा इस वक्त ये हो रहा है कि जितने लोग हैं, तमाम सुखन परवर हैं, सुखन को सपोर्ट करने वाले लोग हैं, सबके सामने मैंने आपकी इजाज़त से आज की महफिल की सदारत फरमाएंगे जनाब प्रोफेसर वसीम बरेलवी साहब। तो इनकी अब चूँकि वक्त बहुत ज़्यादा नहीं है, तो मैं बग़ैर किसी इंतज़ार के कि उनका इंतज़ार किया जाए ताहिर फराज़ साहब का, मैं इस प्रोग्राम की पहली शायरा किरण नाथ साहिबा को दावत कलाम दूंगा कि आप तशरीफ़ लाएँ। आप यहाँ की न्यू इंग्लैंड एरिया की हर महफिल की जीनत हैं और सब लोग आपको यहाँ जानते हैं। आप यहाँ हिंदी में कविताएं लिखती हैं और न सिर्फ लिखती हैं बल्कि गाती भी हैं, आप गज़ल सिंगर भी हैं, तो ये अपना तारुफ आपसे पूरी कराएंगी। नाम देता हूँ किरण नाथ। मेरी खुशकिस्मती है कि आपकी आपके सामने वसीम बरेलवी साहब के सामने पढ़ने का मुझे आप लोगों ने मौका दिया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। हाँ, मैं हिंदी में ही उर्दू में भी लिखती हूँ, उर्दू मुझे बहुत अजीज़ है और ज़रा सादा उर्दू लिखती हूँ, ज़्यादा मुश्किल जानती नहीं, वो ज़्यादा मुश्किल मैं हिंदी भी जानती नहीं, लेकिन दिल की ज़बान से जो जान पाती हूँ लिखती हूँ। इजाज़त हो। कलम का फर्ज है कि बेजुबानी की जबान लिख दे, कलम का फर्ज है कि बेजुबानी की जबान लिख दे, आज जो मेरे हाथों है मेरे दिल की जबान लिख दे। कलम का फर्ज है कि बेजुबानी की जबान लिख दे, आज जो मेरे हाथों है मेरे दिल की जबान लिख दे। फैसला करती है गुनाह तोला करती है, फैसला करती है गुनाह तोला करती है, कसम स्याही की है आज कोई फर्जी बयान लिखते हैं। कभी तो बेगुनाहों के गुनाहों की जुबान लिखते हैं, कभी तो बेगुनाहों के गुनाहों की जबान लिखते, कभी तो लिखने वाली जान जुबान का तर्जुमा लिखते, कभी तो बेगुनाहों के गुनाहों की जबान लिखते, कभी तो लिखने वाले जान जुबान का तर्जुमा लिखते। कुछ तेरी जिम्मेवारी है, कुछ तेरी जिम्मेवारी है बनी मेरे दिल पे भारी है, कुछ तेरी जिम्मेवारी है बनी मेरे दिल पे भारी है। करे ना चोट जो इस पे कोई ऐसी जबान लिख दे, कुछ तेरी जिम्मेवारी है बनी मेरे दिल पे भारी है, करे ना चोट जो इस पे कोई ऐसी जबान लिख दे। कह दे कि दिल का मारा है बस ये कसूर है, कह दे
कि दिल का मारा है बस ये कसूर है, मुजरिम है बेजुबान का इसकी जबान लिखते। कह दे कि दिल का मारा है बस ये कसूर है, मुजरिम है बेजुबानी का इसकी जबान लिख दे कि इससे पहले तुझे छीन ले जाएं, लिख दे कि इससे पहले वो तुझे छीन ले जाएं। तुझे एक इल्म हासिल है, तुझे एक इल्म हासिल है ऐ मेरी रहनुमा लिख दे। कलम का फर्ज है कि बेजुबानी की जबान लिख दे, लिख दे कि इससे पहले वो तुझे छीन ले जाए। तुझे एक इल्म हासिल है ऐ मेरी रहनुमा लिख दे, कलम का फर्ज है कि बेजुबानी की जबान लिख दे। आज जो मेरे हाथों है मेरे दिल की जबान लिख दे। अब आपकी इजाजत हो तो थोड़ा सा तरन्नुम सुन। हद भी तो हो हर बात की, कुछ कद्र हो जज्बात की, कुछ कद्र हो जज्बात की। हद भी तो हो हर बात की, हंसते हुए घर से निकली थी, हंसते हुए घर से निकली थी। कुछ चमक चाल में बिजली थी, हंसते हुए घर से निकली थी। कुछ चमक चाल में बिजली थी, गिरते ही गिरते ही खा गई जमीन वो पहली बूंद बरसात की, वो पहली बूंद बरसात की। हद भी तो हो हर बात की। बोले वो कुछ बोलो तो, बोले वो कुछ बोलो तो, चुप्पी साधी किस बात की। बोले वो कुछ बोलो तो, चुप्पी साधी किस बात की। खत्म हो गए सारे किस्से, क्या बात हो बेबात की, क्या बात हो बेबात की। हद भी तो हो हर बात की। कहते हैं जीने का मतलब, कहते हैं जीने का मतलब, जी भर के जी लेना। कहते हैं जीने का मतलब है जी भर के जी लेना। सौ बार जी लिए हम, सौ बार जी लिए हम, पहली घड़ी मुलाकात की। पहली घड़ी मुलाकात की, हद भी तो हो हर बात की। कहने को है वो मेहरबान, कहने को है वो मेहरबान, जब तक ना हम खोले जुबान। कहने को है वो मेहरबान, जब तक ना हम खोले जुबान। दस से लेकर सौ बात की, हमने कभी कुछ बात की, हमने कभी कुछ बात की। हद भी तो हर बात की।
पूछा खुदाए चाहिए क्या, पूछा खुदाए चाहिए क्या, कहो है कमी किस बात की, पूछा खुदाए चाहिए क्या, कहो है कमी किस बात की, गम से भरा है सारा दाम, गम से भरा है सारा दाम, अब जगह नहीं सौगात की, अब जगह नहीं सौगात की, हद भी तो हर बात की, कुछ कद्र हो जज्बात की, हद भी तो हो हर बात की। क्या बात है किरण नाथ की, क्या बात है किरण नाथ की। है अदब से आ गई थोड़ी बहुत, अपना तारुफ इसी तरह कर रहा है, अदब से आ गई थोड़ी बहुत, कर रहा हूँ शायरी थोड़ी बहुत, है पता राहे जुनू की, है पता राहे जुनू के पेचो हम, कर चुका हूँ आशिकी थोड़ी बहुत, महफिले शेर सुखन में आज कल कर रहा हूँ रोशनी थोड़ी बहुत। मैं ये नहीं कहूँगा लेकिन अभी हो गया था तो मैंने इसको रख लिया। शायरी का के लिए चार मिसरे हैं कि राह दुश्वार है जो कहना संभल कर कहना, शेर करना है तो फिर बहर के अंदर कहना, उम्र गुजरी है बरो बहर की सयाही में, मुझको आता नहीं दरिया को समंदर कहना। मेरे बाद सब अजीम शोरा तशरीफ रखते हैं तो मुझे समझ में नहीं आया कि मैं क्या कहूँ। चार मिसरा और सुनिए ताकि महफिल में थोड़ा सा ज़राफ़त का माहौल पैदा हो जाए और लोग हंसते ही रहें, इस तरह मैं चाहता हूँ आखिर तक हंसते रहें, लेकिन मजाक न हो। देखिए ये सच्चा शेर है अमरीका का कि जो हाथ आए तो रिश्वत का माल मांगता है, जो हाथ आए तो रिश्वत का माल मांगता है, फिर ऐसे माल से रिश्ते हलाल मांगता है। जो हाथ आए तो रिश्वत का माल मांगता है, फिर ऐसे माल से रिश्ते हलाल मांगता है, जो घर में आता है अक्सर शराब पी पी कर, वो घर में गोश्त बज़ाहिर हलाल मांगता है। हमको इतना भी तो नहीं मालूम क्या है ख्वाहिश तो क्या ज़रूरत है, पास जो कुछ है उस पर शुक्र नहीं, जो नहीं पास उसकी हाजत। टाइम की कमी जैसे जल्दी जल्दी चली गई। एक नज़्म मैं बहुत सीधी शायरी करता हूँ तो आज आपको थोड़ी सी डिफरेंट शायरी सुनाऊंगा कि जब नज़र से नज़र मिली होगी, आप लोग शायरी के और गज़ल के मूड में हैं मुझे लगता है, जब नज़र से नज़र मिली होगी उनके दिल तक खबर गई होगी, मेरा अपना दिल ये कहता है वो भी रातों को याद में मेरी जागती होगी। सब कहा और लब नहीं खोले, गोया बातों की सादगी होगी। और पंखड़ी कह रहे हैं जिसको सब, उनके लब की नाजुकी होगी। पंखड़ी कह रहे हैं जिसको सब,
उनके लब की नाजुकी होगी और निकले जिस शब को माहरू बाहर, निकले जिस शब को माहरू बाहर, बस वही रात चांदनी होगी, निकले जिस शब को माहरू बाहर, बस वही रात चांदनी होगी। सुनती है इतना ही शुक्र है। हम हैं मायल वो बदगुमा हमसे, हम हैं मायल वो बदगुमा हमसे, रस्म उल्फत यहाँ यही होगी। वो करने आएंगे वो मसीहा ही, करने आएंगे वो मसीहा ही, जब बहुत देर हो चुकी होगी। करने आएंगे वो मसीहा ही, जब बहुत देर हो चुकी होगी। तू नहीं है गजल में गर्दानिश, खाक फिर ऐसी बिसात इश्क पे दुनियाए दिल को हार चुका, मुझे पुकारो ना मैं जिंदगी गुजार चुका। और खजां के दौर में उम्र रवां का गुलशन है, बहार ज़िस्त की सब मंजिलें गुजार चुका। मैं कायनात के आईने फरेब में दोस्त, वजूद ज़ात का चेहरा बहुत संवार चुका। मैं कायनात के आईने फरेब में दोस्त, वजूद ज़ात का चेहरा बहुत संवार चुका। उठे हैं पर्दे गफलत तमाम वस्म की शब, जहाँ के सारे तमाशों में दिन गुजार चुका। नकाम आया मेरे कोई मेरे रब के सिवा, पुकार ना था जिन्हें मैं उन्हें पुकार। नकाम आया मेरे कोई मेरे रब के सिवा, पुकार ना था जिन्हें मैं उन्हें पुकार चुका। और हविस से दूर है दानिश है आकिबत अंदेश, वो अपने नफ्स को मरने से पहले मार चुका। हविस से दूर है दानिश है आकिबत अंदेश, वो अपने नफ्स को मरने से पहले मार चुका। मैं आपको जल्दी जल्दी सुनाऊंगा। अच्छा तो चार मिसल पूरी गजल नहीं पढ़ूंगा। बिगड़ी हुई है सूरत अहवाल देखना, बिगड़ी हुई है आजकल जो हालात हैं, जो पहले हम लोग हुआ करते थे खबरें बदल गई। तो बिगड़ी हुई है सूरत अहवाल देखना, माजी के आईने में जरा हाल देखना। छोटे थे सब कुछ चला गया है जमाने के साथ साथ, सब कुछ चला गया है जमाने के साथ साथ, दानिश न जाए हाथ से अखबार देखा। दानिश न जाए अखबार, सब कुछ चला गया है जमाने के साथ साथ, दानिश न जाए हाथ से अखबार। बहुत शुक्रिया। अच्छी बातें जो थी किताबों में, मैं चाचा शेखों का हाथों से सहली बैठी हैं छुप के ताकों में। अच्छी बातें जो थी किताबों में, सहली बैठी हैं छुप के ताकों में, हो गई सब मोहब्बतें झूठी, अब जफा है वफा की राहों में। दुश्मन इंसानियत के बैठे हैं नफरतों की कमीन गाहों में। और बुए गुल को तरस रहे हैं चमन, बुए बारूद है फजाओं में। बुए गुल को तरस रहे हैं चमन, बुए बारूद है फजाओं में। आलम रंग बू को पाऊं कहां, आलम जंग जू है राहों में। और कुछ असर अब नहीं रहा बाकी, अमन की उजली फाख्ताओं में। क्या नई नस्ल से उम्मीद रखे, मांगता ही नहीं है माओ में। क्या नई नस्ल से उम्मीद रखें, मांगता ही नहीं है माओ में। और घर पसंद आए बात दानिश की, याद रखिएगा बस दुआओं में।
जनाब सर की अगर इजाज़त हो तो मैं चार शेर सिर्फ आखिर में तरह से पेश करने की जिसाइल करना चाहूँगा। और इस नज़्म, इस गज़ल नज़्म जो भी है, इसका मैसेज जो है मोहब्बत है। इस नफरत भरी दुनिया में मैं अपना आलम लिए चल रहा हूँ, तो मुलाहिज़ा कीजिए। कहीं दिल से कम हो न जाए मोहब्बत, कहीं दिल से कम हो न जाए मोहब्बत, कि हम जी रहे हैं बराए मोहब्बत, कि हम जी रहे हैं बराए मोहब्बत। कहीं दिल से कम वो तेरी याद के फूल खिलने लगे हैं, तेरी याद के फूल खिलने लगे हैं, चली आज फिर से हवाए मोहब्बत, चली आज फिर से हवाए मोहब्बत, कि हम जी रहे हैं मोहब्बत की खातिर ये दुनिया बनी है, मोहब्बत की खातिर ये दुनिया बनी है, हैं दोनों जहां पर बिनाए मोहब्बत, दोनों पर बिनाए मोहब्बत। कहीं दिल से कम नहीं इससे बढ़कर कोई और दौलत, नहीं इससे बढ़कर कोई और दौलत, चला जाए सब कुछ न जाए मोहब्बत, कि हम जी रहे कि हम जी रहे बराए मोहब्बत। ये पहली है कैसी वबा नफरतों की, ये पहली है कैसी वफा नफरतों की, कोई लाके दे दे दवाए मोहब्बत, कि हम जी रहे हैं बराए मोहब्बत। कहीं दिल से कम नहीं इससे बढ़कर कोई और दौलत, नहीं इससे बढ़कर कोई और दौलत, चला जाए सब कुछ न जाए मोहब्बत, कि हम जी रहे हैं। मैं यहाँ से जाने वाला था, लेकिन मुझे पता चला कि वही निजामत कर रहा हूँ, और अगर मैंने ज्यादा पढ़ा तो ये नदामत में तब्दील हो जाएगा।